दोस्तों अमन गुप्ता ने कैसे खड़ा कर दिया 15,000 करोड़ का कंपनी। बोट कंपनी को शुरू करने से पहले अमन गुप्ता ने 2 साल तक JBL कंपनी में एज ए सेल डायरेक्टर काम किया था। JBL पर काम करने के टाइम अमन गुप्ता ने एक बड़ा प्रॉब्लम देखा कि ब्रांड हाई क्वालिटी प्रोडक्ट को हाई प्राइस पर बेचते थे और कुछ चाइनीज प्रोडक्ट मार्केट पर बहुत ही कम प्राइस में सेल होता है। इसी अपॉर्चुनिटी को देखते हुए अमन गुप्ता ने 2016 में समीर मेहता के साथ बोट कंपनी को शुरू किया था, जहाँ पर बजट के अंदर क्वालिटी प्रोडक्ट सेल करना शुरू किया था। कंपनी शुरू करने के बाद अमन गुप्ता ने फंडिंग लेने के लिए लगभग 40 इन्वेस्टर के पास गए थे, बट किसी इन्वेस्टर ने अमन गुप्ता को फंडिंग नहीं दिया था और आज बोट कंपनी एक साल में लगभग 3,000 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट कर रहा है।